हेलो दोस्तों। आपको तो पता ही है कि सारे उत्तर भारत में इस टाइम पूरी शीत लहर चल रही है। इस शीत लहर का प्रकोप जो है शुरू शुरू में बहुत ज़्यादा होता है। इससे ना बच्चा ना बूढ़ा ना जवान कोई भी छूता नहीं रहता है। जब अचानक मौसम बदलता है तो ये हर किसी को धीरे धीरे अपनी चपेट में जरूर मौसम ले लेता है, जिससे क्या होगा कि सर्दी होगी, खांसी, जुकाम, गला खराब, जैसे कि मेरा भी हो गया है। तो मेरे मन में ख्याल आया कि क्यों ना इसके ऊपर मैं थोड़ी सी बात क्लियर करूं। ये जो मैं पी रहा हूँ ये है कहवा। बिना चीनी के, बिना चाय पत्ती के, बिना दूध के। और ये सर्दियों में बहुत ही सर्वोत्तम है आपके स्वास्थ्य के लिए। ये एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट है, एनर्जी बूस्टर है और कफ को स्टिमुलेट करता है, ये ख़त्म करता है, रेशा को कम करता है, जुकाम हो उसको ठीक करता है। बस इसको आपने पीना है सिप सिप करके, ऐसे गुनगुना गरम चाय की तरह। लेकिन इसमें स्वाद नहीं ढूंढना है। तो इसमें जो मुख्य घटक होते हैं वो है दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, थोड़ा सा काला नमक, तुलसी, मुलट्ठी, अदरक, आप चाहें तो अजवाइन भी डाल सकते हैं इसमें। अगर आप इसको थोड़ा कड़वाहट हो जाएगी, चाहते तो थोड़ा सा गुड़, या गुड़ अच्छा रहेगा तो गुड़ डाल लीजिए। इसको एक अच्छे तरीके से उबालिए। उबालने के बाद आप इसका एंजॉय करिए सुबह और शाम। तो इससे जो है पेट में तो गैस नहीं बनेगी, कब्ज़ नहीं होगी और हाजमा भी तंदुरुस्त रखेगी और खांसी, रेशा, ठंडक में आपको आरामदायक रहेगी। अगर आपको ये मेरी छोटी सी बात अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर भी कर सकते हैं, दिल करे तो कमेंट भी कर सकते हैं। थैंक यू।